नमस्ते फ्रेंड्स, आपका स्वागत है श्रद्धा पाक पकवान में। कहते हैं नेचर ही जीवन है, तो आइए नेचर के इस वरदान से हम बनाते हैं एक आपके लिए अच्छा सा काढ़ा। फ्रेंड्स देखिए, मेरे गार्डन में कितना अच्छा नींबू लगा हुआ है, तो मैं इसको तोड़ लेती हूँ। तो ये देखिए, 2 नींबू मैंने अच्छे से तोड़ लिया है। ये मेरा एक इंग्रेडिएंट हो गया। तो फ्रेंड्स देखिए, मेरे गार्डन में मैंने लगा रखा है चिराते का पेड़। ये बुखार में बहुत ही फ़ायदा करता है, तो मैं इसकी कुछ पत्तियों को तोड़ लेती हूँ। और ले लेंगे यहाँ हम तुलसी लीव्स, वो भी मैं अपने गार्डन से ही देखिए तोड़ लेती हूँ। और ले लेंगे हरसिंगार के लीव्स। इसके भी 4 पत्ते हमने ले लिए हैं। फ्रेंड्स हम यहाँ पे गिलोय की कुछ पत्तियों को डंठल सहित ही हम तोड़ लेंगे। फ्रेंड्स ये देखिए, मैंने गिलोय की डंठल को तोड़ लिया है। थोड़ी मुश्किल हुई है क्योंकि छत से मैंने आकर के तोड़ा है इसकी बेल को। ये देखिए, मैंने कंजी लीव्स बाहर के गार्डन से तुड़वाया है। ये किसी और की है लगा हुआ था। तो ये देखिए, इसके पीछे साइड कांटे होते हैं महीन महीन, तो इसको बहुत सावधानी से हमें तोड़ना होता है। मैंने इसे कैंची से ही काट के तुड़वाया है। तो आप इसको ऐसे ही तोड़िएगा जब अगर आपको मिल जाए। नहीं तो अगर ना मिले तो आप इसे पंसारी की दुकान पे भी इजीली खरीद सकते हैं। और इसको फीवर में भी आप अच्छे से पीस के इसका इस्तेमाल करिए, ये बहुत ही फ़ायदा करता है। तो चलिए फ्रेंड्स, इसको हम धुल लेते हैं सारे इंग्रेडिएंट को। फ्रेंड्स मैंने यहाँ सारी पत्तियों को धुल करके साफ़ कर लिया है। ये देखिए, चिरायते का मैंने लीव्स लिया है। इसकी लीव्स कुछ इस तरीके से होती हैं और कंजी की लीव्स कुछ इस तरीके से होती हैं। ये ईज़िली पंसारी की दुकान पे मिल जाएगा। तो ये बुखार में बहुत ही फ़ायदा करता है। और मैंने यहाँ पर लिया है तेज पत्ता, तुलसी लीव्स है, और यहाँ गिलोय लिया है, हरसिंगार लिया है, और एक नींबू ले लिया है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे काली मिर्च लिया है, दालचीनी ली है, मुलैठी लिया है मैंने, अजवाइन लिया है थोड़ा सा, आधा चम्मच के करीब है, और यहाँ 4 मैंने लिया है लौंग, और 2 इलायची ली है, गुड़ लिया है मैंने यहाँ पे, और यहाँ मैंने 2 पिंच के करीब हल्दी ली है, और 2 पिंच के करीब मैंने नमक लिया है सेंधा। तो सबसे पहले इन सबको हम इमाम दस्ते में कूट लेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए, डाल लिया है मैंने, और इसको हम अच्छे से कूट लेंगे। तो ये देखिए, मैंने इसको अच्छे से थोड़ा दरदरा कूट लिया है। ये बुखार के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद काढ़ा है। बुखार, सर्दी, सर दर्द, जोड़ों का दर्द और गाउट की समस्या हो या अर्थराइटिस की समस्या हो, तो ये काढ़ा बहुत ही फ़ायदा करता है। 1 इंच के करीब मैंने अदरक घिस लिया है। तो चलिए हम बनाते हैं एक अच्छा सा काढ़ा। तो मैंने यहाँ गैस पर एक फ्राई पैन चढ़ा दिया है, और उसमें मैं 1 कप के करीब पानी डाल रही हूँ। तो सबसे पहले मैं यहाँ अदरक डालूँगी पानी में। पानी मैंने 3 से 4 व्यक्तियों के लिए काढ़े के लिए चढ़ाया है। तो मैं इसमें अदरक डाल रही हूँ, और इसमें कुटे हुए जितने मैंने मसाले लिए थे वो मैं डाल दे रही हूँ। इसी में मैंने अजवाइन भी फ्रेंड्स कूट लिया था। अब मैं इस पर डाल रही हूँ हरसिंगार की पत्ती, गिलोय की पत्ती डाल रही हूँ। थोड़ा हाथों से इसे हम तोड़ लेंगे। और मैं इसमें डाल रही हूँ तेज पत्ता। और फ्रेंड्स ये कंजी की लीव्स है जो थोड़ा कड़वा होता है, तो मैं इसको ज़्यादा नहीं डालेंगे, इसको सिर्फ 4 से 6 पत्ती ही डालेंगे। तो ये मैं इसी में ऐड कर दे रही हूँ। तुलसी लीव्स डाल रही हूँ, इसको भी हाथ से अच्छे से तोड़ लेंगे और इसमें हम ऐड कर देंगे। और हम डालेंगे इसमें चिरायता लीव्स। ये भी कड़वा होता है लेकिन ये बहुत ही फ़ायदा करता है फ्रेंड्स। तो ये मैं इसी में ऐड कर रही हूँ। और मैं इसमें डाल रही चुटकी भर हल्दी, और नमक लिया है मैंने सेंधा, तो वो मैं इसमें डाल दे रही हूँ।
और गुड़ लिया है मैंने, वो मैं ऐड कर दे रही हूँ इसमें। और इसको हम अच्छे से पकाएंगे, हम अच्छे से चलाते हुए पकाएंगे कि गुड़ इसमें अच्छे से डिज़ोल्व हो जाए और पत्तियाँ भी अपना फ्लेवर छोड़ दे। तो फ्रेंड्स, पानी पक रहा है और मैं इसमें 1/4 के करीब चाय पत्ती डाल ली। चाय पत्ती की मात्रा इसमें ज़्यादा नहीं डालनी है, सिर्फ टेस्ट के लिए ही हम चाय पत्ती डालेंगे। तो मैं इसमें ऐड कर दे रही हूँ और इसको फिर से चला देंगे और अच्छे से हम 10 मिनट पकाएंगे इसे। तो मैं इसको थोड़ा ढक दे रही हूँ कि पत्तियाँ अपना अच्छा सा फ्लेवर छोड़ दे और इसकी खुशबू तो बहुत ही अच्छी आती है और ये बुखार में इतना अच्छा फ़ायदा करता है। मेरे घर में तो ये सर्दियों में अक्सर ही बनता है और इसे आप सुबह और शाम दोनों के टाइम आप इसको पी सकते हैं। बस ये है कि खाली पेट इसे पीजिए तो ज़्यादा ही फ़ायदा करेगा। इसे काढ़े के बहुत ही फ़ायदे हैं, ये इम्यूनिटी को भी बूस्ट करता है। इसे बच्चे बड़े सभी कोई पी सकते हैं। इसको आप 2 से 4 बार हफ्ते में बना करके पिए, इसके बहुत ही बेनिफिट्स आपको मिलेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए, काढ़ा अच्छे से पक गया है और लीव्स ने अपना फ्लेवर इतना अच्छे से इसमें छोड़ा है कि खुशबू बहुत ही अच्छी आ रही है। तो मैं अब इसमें आधा नींबू इसमें निचोड़ लूँगी। तो इसे मैंने निचोड़ लिया है और गैस को करेंगे हम ऑफ और हम इसे निकाल लेते हैं। काढ़े को मैंने छान लिया है और इसमें मैंने लेमन स्लाइसेस डाल दिया है। तो ये हेल्दी काढ़ा तैयार है आपके लिए। तो आइए काढ़े को हम टेस्ट करते हैं। वाह फ्रेंड्स, इट्स वेरी हेल्दी। तो अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो फ्रेंड्स मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर करिएगा। तो मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में। ओके बाय।